स्वामी जी, हमारे दर्शक और मीनाक्षी, अमित और ईशा अब प्राणायाम करते हैं। हम लोग जरा सा आगे बढ़ते हैं। बारी संजीवनी की है। स्वामी जी, संजीवनी में आज अजमेर से सपना जिद्दी खांसी को दूर भगाने का इलाज बता रही। देखिए उसे आप। ये है देसी पान का पत्ता, ये है काली मिर्च का पाउडर, ये है लौंग जिसमें टोपी लगी हुई रहती है, और ये पतंजलि का शहद। देसी पान के पत्ते में बहुत सारे गुण हैं। ये डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा है, प्लस मुंह की बदबू दूर करता है, प्लस डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा है, और सर्दी खांसी से भी राहत दिलाता है। सबसे पहले इस पत्ते को अच्छे से धो के और इस शहद को फिर थोड़ा गुनगुना करके पत्ते पे लगा देना है, और उसके बाद काली मिर्च बुड़क देनी है, और लौंग 2-3 लौंग को भून के पत्ते में डाल देना है, और इन सब चीज़ों को मिला के रैप करके मुंह में डाल के आराम से सो जाना है, जो कि खांसी से राहत दिलाता है। और इसके बहुत ज़्यादा फायदे हैं, अनेक फायदे हैं देसी पान के पत्ते के। पान खाइए, खांसी भगाइए। स्वामी जी, ये बहुत ही अच्छा है। पान से रंगत भी चेहरे पे अच्छी, उसमें मुख में अच्छी आ जाती है, भूख भी अच्छी लगती है, कफ कोल्ड खांसी भी इससे दूर हो जाती है, इम्यूनिटी भी अच्छी हो जाती है। और यदि कोई पान के पत्ते में च्यवनप्राश मिला के खा ले तो गजब है, और अश्वगंधा का पत्ता खा ले, ये संजीवनी बता देते तो वेट घट जाता है। और सुबह सुबह आंवला, एलोवेरा, गिलोय, गोधन अर्क हनी के साथ पी लिया तो ये तो परम संजीवनी है। तो योग की संजीवनी, आयुर्वेद की संजीवनी के बाद खबरों की संजीवनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि योग और युद्ध के बीच में समाचार उपचार का आप ये क्रम चलाए रखिए। कल 7:56 पर फिर मिलेंगे। धन्यवाद, प्रणाम। बहुत बहुत शुक्रिया स्वामी जी। प्रणाम स्वामी जी।